Hello everyone, my name is Saurabh Joshi and I am from Almora, Uttarakhand. I am a beginner in wildlife photography and I am using my Canon M50 Mark II with EF75 to 300 mm lens. Today I am here to capture some birds, and right now in front of me a beautiful bird is bathing in natural water source and its peaceful moment in wild. Let me show you. वाह, अब मेरे बिल्कुल सामने इंडियन पैराडाइज का नेस्ट। मैं तकरीबन 3 हफ्ते पहले भी यहाँ आ चुका हूँ, पर वो नेस्ट मेरी फोकल लेंथ से काफ़ी दूर था और वहाँ परफेक्ट लाइटिंग भी नहीं थी। पर ये काफ़ी अच्छा है, यहाँ परफेक्ट लाइट है एंड ये मेरे से करीबन 20 मीटर दूरी पर है। बस मुझे इंतज़ार है तो अब इंडियन पैराडाइज का यहाँ बैठने का। देखते हैं अगर मुझे परफेक्ट शॉट मिलते हैं। और बिल्कुल मेरे सामने था जंगल फॉल, जो कि काफ़ी खूबसूरत होता है और कलरफुल होता है, जिसे देखना काफ़ी मुश्किल रहता है। यह अक्सर झाड़ियों के पीछे छिपा रहता है और मेल और फीमेल एक साथ रहते हैं। और मुझे इंतज़ार करते करते करीबन 1 घंटे से ऊपर हो चुका है। इंडियन पैराडाइज आ रही है वरना इस पर बैठ नहीं रही है। ये काफ़ी समझदार होती है, काफ़ी सारी बातें होती हैं इसके बारे में, जैसे कि उम्र के साथ साथ इसका कलर बदलता रहता है और इसकी टेल जितनी लंबी होती है फीमेल को उतनी जल्दी अट्रैक्ट करता है। ये मध्य प्रदेश की स्टेट बर्ड है। काफ़ी टाइम इंतज़ार करने के बाद वो कुछ समय के लिए अपने नेस्ट पर आई थी, जबकि मेल बर्ड ऊपर ही कहीं घूम रहा है। ये अपने बेबीज़ को प्रेडेटर से बचाने के लिए नेस्ट पर कम आता है, क्योंकि ये ब्राइट कलर का होता है और प्रेडेटर इसे आसानी से कैच कर लेते हैं।